हैं प्रयागराज के सबसे रोमांटिक कैफे में। अब आप सोच रहे होंगे कैफे और रोमांटिक, तो भैया यहाँ का इंटीरियर और यहाँ की वाइब ही इस कैफे को पूरा रोमांटिक बना देती है। और इसका नाम है जोका कैफे एंड रेस्टोरेंट, जहाँ का हर एक कॉर्नर एकदम ही फोटोजेनिक है। और अभी नवरात्रि और दशहरे का टाइम चल रहा है, तो आप लोग अपने फैमिली के साथ लेट नाइट तक बाहर घूमते हैं, इसलिए जोका अब आपके लिए रात 12 बजे तक ओपन रहेगा। और रिसेंटली इन्होंने अपना नया मेन्यू भी लॉन्च किया है, जिसमें काफी सारे फूड आइटम्स भी ऐड हुए हैं। और यहाँ के डोसे का टेस्ट तो मुझे काफी यूनिक लगा, और भी काफी सारे फूड आइटम्स हमने ट्राई किए जिनका टेस्ट एकदम ही बढ़िया था। और यहाँ पर आप अपनी बर्थडे पार्टी और किटी पार्टी भी बड़े इजीली ही सेलिब्रेट कर सकते हो। और इसकी लोकेशन है जहाज चौराहा आनंद हॉस्पिटल के सामने, कटरा।